वाव! 3-3 कार वो भी व्हाइट कलर का वाव! अरे इस बस के ऊपर में तो माउस बैठा है लेकिन माउस यहाँ क्या कर रहा है? ओह माउस क्या कर रहे हो तुम यहाँ पास? अरे तुम तो वेट कर रहे हो किसी का लगता है। अरे इस कार के नीचे में कुछ है लगता है। चलो हम इस कार को देखते हैं कि इस कार के नीचे में है क्या? ओहो! चलो इसके लिए हमें इस कार को पीछे करना पड़ेगा। चलो कार तुम थोड़ा पीछे हो जाओ और हमें देखने दो कि इस कार के नीचे में क्या है वो कुछ तो है लग रहा है हमें। ओह! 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 ये क्या है? वॉव! अरे! हमें तो स्पाइडरमैन मिला लेकिन स्पाइडरमैन बालू के नीचे में क्या कर रहा था? ओह! स्पाइडरमैन तुम क्या कर रहे थे बालू के नीचे में? तुम्हें तो ऐसा नहीं करना चाहिए। चलो स्पाइडरमैन तुम यहाँ पास आकर खड़े हो जाओ। ओह! लगता है यहाँ पर भी कुछ है। अरे नहीं, यहाँ पास तो हमें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। ओह! चलो कुछ नहीं लेकिन यहाँ पास लगता है कुछ है। चलो, चलो, चलो देखते हैं। ओह! यहाँ पास क्या है क्या है क्या है क्या है? ओह! वहाँ पास तो एक और स्पाइडरमैन है। चलो हम इस स्पाइडरमैन को फिर से ऊपर कर देते हैं लेकिन अरे! लगता है इस स्पाइडरमैन को चोट लगी है। ओहो! चलो स्पाइडरमैन हम तुमको अच्छे से खड़े कर देते हैं। यस। ओह! लगती है इसके हाथ में चोट लगी है, चलो हम इसके हाथ को ठीक कर देते हैं। ओह! इसका हाथ तो ठीक हो गया, वॉव! स्पाइडर अरे अच्छे से खड़े हो जाओ। ओह वॉव! चलो तुम तो अच्छे से खड़े हो गए। ओह वाह! स्पाइडरमैन वाह! तुम तो बहुत अच्छे लग रहे हो। अरे, अरे, अरे! इतना बड़ा ट्रक! वॉव! ये ट्रक तो बहुत बड़ा है। अरे वॉव! जेसीबी, चलो हम इस जेसीबी से इस ट्रक को लोड कर देते हैं। वाह जेसीबी चलो अब तुम बालू भरना स्टार्ट करो, हमें ट्रक को लोड करना है। चलो जेसीबी वाओ! ओहो! तुम तो बहुत अच्छा काम कर रहे हो। चलो जेसीबी अब हमको ट्रक को लोड करना है। ओह वाओ! चलो एक बार और करते हैं क्योंकि हमारा ट्रक अभी फुल हुआ नहीं है। ओह वाओ! चलो, चलो, चलो जल्दी करो, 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 करो। ओहो वाओ! जेसीबी तो बहुत अच्छा काम कर रहा है भाई। वाओ जेसीबी तुम तो बहुत अच्छा हो। वेरी गुड, वेरी गुड। वाओ! ओहो! चलो हमारा ट्रक तो लोड हो चुका है। चलो अब हमें इस ट्रक को लेकर चलना चाहिए। वाह! चलो ट्रक अब हम तुम्हें लेकर चलते हैं। चलो तुम अपनी जगह में जाकर खड़े हो जाओ। ओहो वाओ! चलो ट्रक, ट्रक, ट्रक वाओ! ओह वेरी गुड हमारा ट्रक तो चल रहा है। ओह! हमारा ट्रक तो अपनी जगह में आकर खड़े हो गया। ओहो वाओ! 3-3 गाड़ी। ओह! तुम यहाँ क्या कर रहे हो माउस? तुम अभी भी बस के ऊपर में ही बैठे हो। चलो हम तुमको नीचे उतार देते हैं। वाह! तुम तो अच्छे माउस हो, तुम तो नीचे उतर गए लेकिन ये तुम कहाँ जा रहे हो? ओह! तुमको इस जीप के ऊपर में बैठना है। चलो हम तुमको जीप के ऊपर में बैठा देते हैं। वाओ! माउस तुम तो बहुत अच्छे लग रहे हो जीप के ऊपर में बैठ के। अरे! तुमको तो घूमने भी जाना है। चलो हम माउस को घुमाने ले चलते हैं। ओह! माउस वाओ! तुम तो घूमने जा रहे हो। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। वाओ! तुम तो बहुत अच्छे हो। वेरी गुड, वेरी गुड। तुम ऐसे ही रोज़ घूमा करो। वाओ माउस वाओ! ओहो वाओ!